Hello and welcome back. Thank you for your love and affection, and I really appreciate that. I hope you are going to lap it up. It is something that I have handpicked just for you, and next 166 is going to be very interesting. I am disinterested in his offer. I'm disinterested in his offer. देखिए, डिसइंटरेस्टेड भी एक वर्ड है. डिसइंटरेस्टेड का मतलब होता है आप इंटरेस्ट नहीं रखते हैं, ये इसका मतलब थोड़ा सा नहीं है. आपका मतलब डिसइंटरेस्टेड का मतलब है आप किसी भी साइड पर नहीं हैं, आपके इंटरेस्ट किसी भी साइड से. अगर दो साइड्स हैं, दो पार्टीज़ हैं किसी की, पार्टी ए एंड पार्टी बी, तो ना पार्टी ए के साथ में ना पार्टी बी के साथ में. इट मीन्स यू आर न्यूट्रल, राइट? So you are not becoming a referee, you are just you are just watching the things, right? So I am disinterested, could be okay in that sense, but here यहाँ पे उसकी बात नहीं चल रही है, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे? आप यहाँ पे uninterested का यूज़ करेंगे. देखिए, जहाँ पर इंटरेस्ट नहीं है उसकी बात आ रही है. किसी ऑफर में आपका इंटरेस्ट नहीं है, वहाँ पे आप अनइंटरेस्टेड होते हैं, ना कि डिसइंटरेस्टेड. तो यहाँ पर आपका इंटरेस्ट नहीं है, आप अनइंटरेस्टेड हैं, आप अनइंटरेस्टेड हैं उस ऑफर में. यू आर अनइंटरेस्टेड इन दिस ऑफर, राइट? सो डिसइंटरेस्टेड यानी कि ना आप पार्टी ए के साथ में ना पार्टी बी के साथ में, आप न्यूट्रल हैं कहीं पर, डिसइंटरेस्टेड. ओके, और यहाँ पर है एब्सेंस ऑफ इंटरेस्ट इवन, लेकिन यहाँ पर बात चल रही है अनइंटरेस्टेड. इट मीन्स आप उसमें रुचि नहीं है. तो कोई पार्टी की यहाँ बात नहीं हो रही, पार्टी ए के साथ में है या पार्टी बी के साथ में, आप रुचि ही नहीं रखते हैं, अनइंटरेस्टेड हैं किसी ऑफर में, तो आप वहां पर डिसइंटरेस्टेड यूज नहीं. डिसइंटरेस्टेड का और क्या मतलब हो सकता है? इम्पार्शल कह सकते हैं. इम्पार्शल, कि आप इम्पार्शल हैं, आप पार्शल नहीं हैं, आप किसी भी पार्टी की तरफ नहीं हैं, आप इम्पार्शल हैं, राइट? सो बहुत 67 सेंटेंस में हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा. एक वर्ड होता है अनबैलेंस, एक होता है इम्बैलेंस, एक होता है डिसबैलेंस. देखिए, बहुत गलतियां हम इसमें करते हैं. अनबैलेंस एक वर्ब है, अनबैलेंस कर देना, इक्विलिब्रियम को ख़त्म कर देना. किसी चीज़ की जो साम्यावस्था है, जैसे अनबैलेंस कर देना. जैसे ये है, देखिए, आप देखिए, अगर यहाँ पर आप बीच में अगर देखेंगे, एक मिनट देखिएगा, ये है साम्य, यानी कि ये रुका हुआ है. लेकिन अगर आप इसको ऐसे करेंगे, ये आपने अनबैलेंस कर दिया. तो अनबैलेंस एक वर्ब फॉर्म है, इम्बैलेंस एक नाउन है. इम्बैलेंस जैसे केमिकल इम्बैलेंस हो जाता है या कुछ और इम्बैलेंस हमारी बॉडी में हो जाता है, तो उससे हमको स्ट्रेन होने लगता है, डिस्ट्रेस होने लगता है, स्ट्रेस होने लगता है. तो वो बहुत सारे जो केमिकल इम्बैलेंसेस हैं हमारी बॉडी में, वो इम्बैलेंसेस हैं. यानी कि एक जगह पर कोई चीज़ कम हो रहा है और दूसरी जगह पर कोई चीज़ एक्सेस हो रहा है, इम्बैलेंस. डिसबैलेंस भी वही चीज़ है. डिसबैलेंस भी एक नाउन फॉर्म है. डिसबैलेंस हो गया, लेकिन कभी कभी कहते हैं कि मैं साइकिल पर डिसबैलेंस हो गया, तो वो ठीक है कहना, लेकिन आप वास्तव में वो नहीं कहना चाहते हैं. आप कहना चाहते हैं कि आई गॉट अनबैलेंस्ड while riding my bicycle, right? So disbalance and imbalance noun form है. जो ज़्यादा यूज़ होता है वो imbalance यूज़ होता है. imbalance पावर में भी यूज़ होता है, पावर imbalance हो जाता है कभी कभी, और कभी कभी हम केमिकल imbalance की बात करते हैं. कभी कभी हम देखते हैं कि डिसप्रपोर्शनेट जो चीज़ें होती हैं, जैसे हम डिसप्रपोर्शन, उसका प्रपोर्शन ज़्यादा हो जाए, किसी की तरफ हमारा ज़्यादा महत्व हो जाए, किसी तरफ महत्व कम हो जाए, वहाँ भी इम्बैलेंस हो जाता है. सो दिस इज़ मोर पॉपुलर एंड डिसबैलेंस इज़ not as popular as imbalance, though they both more or less the same thing. You can use disbalance also, but in a few places, right? I said the chemical imbalance, I said power imbalance, I said disproportionate. जो चीज़ें अपने proportion से कम या ज़्यादा होती हैं उसमें imbalance हो जाता है, तो वहाँ पर हम कम या ज़्यादा की बात कर रहे होते हैं. So verb form, जैसे अनबैलेंस कर दिया. अनबैलेंस क्या कर दिया? जैसे मान लीजिए कोई लड़ाई चल रही है, कोई युद्ध चल रहा है, और किसी जगह पर कोई पार्टी ए, कोई आर्मी ए या कंट्री ए हैज़ लॉस्ट thousands of soldiers and also it has lost thousands of tanks or
firearms, you can understand. So it becomes, we see an imbalance, you know. किसी टीम, जो टीम खेल रही है दूसरी टीम के विरोध में और दूसरी टीम के अगेंस्ट खेल रही है, उसके खिलाड़ी जो हैं, उसके जो प्लेयर्स हैं, दे गेट हर्ट एंड दे हैड टू सिट आउट. तो उसमें क्या होता है, उसमें एक इम्बैलेंस हो जाता है, उसमें एक इक्विलिब्रियम टूट जाता है. और आगे चलते हैं 68 सेंटेंस की तरफ. अप टू, प्रेपोजिशंस की बात आ गई है. अप टू, इनटू, ऑन टू. देखिए जहाँ पर अप टू है, अप टू को हम ऐसे नहीं लिखते हैं, अप टू को हम लिखते हैं ऐसे, अप टू. ये है अप टू. एक साथ हम उसको नहीं लिखते हैं जैसे मैंने वहाँ आपको दिखाया 68 में. दिस इज़ रॉन्ग वर्जन एंड दिस इज़ द करेक्ट वे टू राइट अप टू. सेकेंड है इनटू. तो आप देखेंगे इनटू को आप एक साथ लिखते हैं. यू डू नॉट इन, ये है इनटू. टू और इनटू जहाँ मोशन होता है वहाँ पे इनटू का यूज़ करते हैं, प्रेपोजिशन आपने पढ़ा है. और जहाँ पर हमारा मोशन नहीं होता है वहाँ टू का इस्तेमाल करते हैं. We use into in the situation, in the actions that show motion, the actions that show motion. And then on to. देखिए on to को भी हम ऐसे लिखते हैं. on to का मैं आपको एक तरीका बता देता हूँ. on to lower to higher position पे जब हम जाते हैं तो on to का इस्तेमाल करते हैं. on to. So ये preposition के बारे में मैंने आपको बताया, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है. लिखते समय हम बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं, आपको यहाँ ध्यान देना है ताकि आपकी एक्यूरेसी धीरे धीरे प्रिसीजन में बदलती जाए और बिल्कुल यू रीच अ पॉइंट वेयर यू डू नॉट कमिट इवन अ सिंगल मिस्टेक. राइट, यू जस्ट डोंट कमिट इवन अ सिंगल मिस्टेक एंड एरर. राइट, सो नोटेबल एंड नोटिसेबल. 69 सेंटेंस पे मैं आ गया हूँ. नोटेबल एंड नोटिसेबल. देखिए नोटिसेबल क्या है. नोटिसेबल इज समथिंग दैट अट्रैक्ट्स अटेंशन. नोटिसेबल इज समथिंग दैट अट्रैक्ट्स अटेंशन ऑफ पीपल. तो जहाँ पर आप लोगों का ध्यान आकर्षित कर पाने में सफल होते हैं वहाँ पर नोटिसेबल का यूज़ होता है. और जहाँ पर नोटेबल का यूज़ होता है आप वहाँ पर किसी इंसान के नोटेबल होने की बात करते हैं. इट मीन्स ही इज़ अ डिस्टिंग्विश्ड फेलो, a remarkable fellow, right? A man who is a famed fellow. He has got a lot of wealth, he's got a lot of recognition, very erudite, a luminary or any public figure who is very famous and very known, who is known for his acting or for his culture, for his knowledge, for his erudition and for his profundity. तो ये सारी चीज़ें नोटेबल में आएंगी. नोटेबल का मतलब है वेरी इलस्ट्रियस पर्सन, वेरी आई शुड से डिस्टिंग्विश्ड फेलो, राइट, फेम्ड फेलो. तो आप कह सकते हैं नोटेबल. एंड नोटिसेबल, व्हेन यू अट्रैक्ट समबडीज अटेंशन इट इज़ नोटिसेबल. सो प्लीज़ अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन नोटेबल एंड नोटिसेबल. ऑलराइट, सो 70, सेंटेंस नंबर 70. स्पेशली एंड especially. Especially, specially, specially and specially. So हल्का सा साउंड है especially, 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 right? And specially. बहुत सारे लोग बोल नहीं पाते हैं सर, तो ये साउंड आपको अच्छी करनी है. स्पून, स्पून, स्पून नहीं, स्पून, स्पून, स्पून. और यहाँ पर है especially, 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 right? स्पेशली होता है जब आप किसी खास ओकेजन के लिए, किसी खास मौके के लिए, किसी खास व्यक्ति के लिए कोई चीज़ तैयार करते हैं. स्पेशली, राइट? सो स्पेशल ट्रीटमेंट यू आर टॉकिंग अबाउट. किसी खास मौके के लिए, on some occasion, for a person, particular person I'm talking about, specially is used. And स्पेशली एडजेक्टिव्स के साथ में यूज़ किया जाता है. और एडजेक्टिव्स के साथ में जब यूज़ किया जाता है तो ये प्रोसीड करता है, एडजेक्टिव्स को प्रोसीड करता है.
और इसका मतलब होता है जो भी चीज़ें द थिंग्स दैट स्टैंड आउट, द थिंग्स दैट स्टैंड आउट, जो चीज़ स्टैंड आउट करती हैं, सबसे बाहर निकल जाती हैं। सबसे बाहर निकलने का मतलब क्या है? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, उनके साथ में स्पेशली का हम यूज़ करते हैं। एक सेंटेंस देखते हैं इसका। द केक वॉज मेड स्पेशली फॉर हिम, स्पेशली फॉर हिम, फॉर ए पर्टिकुलर पर्सन, राइट। और स्पेशली का यूज़ देख लेते हैं। होली इज़ वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर ओकेजन्स इन इंडिया, स्पेशली फॉर हिंदूज, राइट। यानी कि पर्टिकुलरली फॉर हिंदूज, पर्टिकुलरली आप इससे एक्सचेंज कर सकते हैं, ये दोनों इंटरचेंज हो जाते हैं। स्पेशली एक्सचेंज, माफ़ कीजिएगा मैंने गलत बोल गया, आप इनको इंटरचेंज कर सकते हैं, पर्टिकुलरली और स्पेशली को। ओके, सो 70th sentence is over and we have come down to 70 sentences and 5 more sentences. Let us move forward and bring it to a wonderful end, but not complete end. I will see you on the other side. Stay there, stay tuned.